पोटू बर्ड एक बेहद अनोखा और रहस्यमयी पक्षी है जो सेंट्रल और साउथ अमेरिका में पाया जाता है। ये दिन में ज्यादातर पेड़ों की सूखी डाल या तने पर ऐसे बैठता है कि बिल्कुल लकड़ी का टुकड़ा लगता है। उसकी आंखें आधी बंद रहती हैं और शरीर का रंग पेड़ की छाल जैसा होता है। इसी वजह से इसे पहचान पाना बहुत मुश्किल है। रात होते ही ये जीवित हो जाता है और कीड़े मकोड़े पकड़ने के लिए उड़ता है। इसकी सबसे डरावनी और दिलचस्प बात है इसकी आवाज। रात के सन्नाटे में जब ये आवाज करता है तो ऐसा लगता है जैसे कोई भूत रो रहा हो। इसी वजह से कई लोग इसे भूत पक्षी भी कहते हैं।